polyprotic acids and bases. Okay. So polyprotic acids क्या है, which have more than one H plus or OH minus per molecule. Okay. तो अब कोई पॉली जैसे फॉर एग्जाम्पल H2SO4, H3PO4, ऑल दीज आर पॉलीप्रोटिक एसिड्स. क्लियर? यस सर. यस सर. ओके. तो नाउ इफ वी हैव टू कैलकुलेट पीएच ऑफ अ सॉल्यूशन कंटेनिंग अ पॉलीप्रोटिक एसिड, देन हाउ वी विल प्रोसीड? Let's understand that. So let's say we have an acid of this type H3A. So now this is a triprotic acid. There are three acidic hydrogens in it. Okay. Now if we dissolve this in water, what reaction will take place with water? Now here what we need to understand, that for any polyprotic acid or base, there will be stepwise dissociation. Okay, is that clear? What do we mean by stepwise dissociation? Yes, मतलब H3A plus H2O will give me, the equilibrium will be giving H2A minus and H3O plus. Okay, this will be the reaction between H3A and water. Now H2A minus can further act as acid also. In the first reaction, H2A minus is acting as base, but it can also act as acid. So then this reaction will also happen. And HA2 minus can also further act as acid. Okay, so these will be the three equilibriums established in the solution. So now let's say if initial molarity of H3A is C. In the solution, these three reactions will achieve simultaneous equilibrium, correct? Yes, sir. So now let's say first reaction proceeds to extent of X, second to Y, and third to Z, then the equilibrium concentrations will be C minus X, X, X. Next reaction proceeds to extent of Y, so X minus Y, Y, X plus Y, X already ban chuka tha. And third reaction proceeds to extent of Z, Y minus Z, Z, X plus Y plus Z. Sahi hai? Yes, sir. Yes, sir. And for these three equilibriums, for any polyprotic acid or base, similarly equilibrium constants will be defined. So equilibrium constant of first reaction is called as Ka1, means first acidic dissociation constant. The equilibrium of second reaction is called as Ka2, and third reaction similarly Ka3.
first acidic dissociation constant, second acidic dissociation constant, and third acidic dissociation constant. Okay, expression bhi agar likh le, to K1 will be H2A minus into H3O plus upon H3A. K2 will be HA2 minus H3O plus upon H2A minus. K3 will be A3 minus into H3O plus upon HA2 minus. ठीक है, इतना नोट करो. हो गया? नो सर. नो सर. Done? Yes, sir. So now, in any polyprotic acid, what we will commonly observe, we will observe that KA1 will be much greater than KA2, which will be much greater than KA3, and so on. Correct? देखो, इसका reason भी बहुत obvious है. Why KA1 is much greater than KA2, which is much greater than KA3? The reason simply being, K1 किस रिएक्शन का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है? फर्स्ट रिएक्शन का, जिसमें हम H3A से एक प्रोटॉन निकाल रहे हैं, एक H+ रिमूव कर रहे हैं, और K2 सेकेंड रिएक्शन का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है, जिसमें हम H2A माइनस से एक प्रोटॉन रिमूव कर रहे हैं. H3A एक न्यूट्रल स्पीशीज है, H2A माइनस एक नेगेटिवली चार्ज्ड स्पीशीज है. रिमूवल ऑफ अ प्रोटॉन फ्रॉम न्यूट्रल स्पीशीज इज मच मोर इजियर देन रिमूवल ऑफ प्रोटॉन फ्रॉम अ नेगेटिव चार्ज. क्लियर? यस यस सर. देयरफॉर K1 इज मच ग्रेटर देन K2, which will be much greater than K3. ये generally हम लोग observe करेंगे.
So therefore we know extent of any reaction depends on its equilibrium constant. So if K1 is much greater than K2, which is much greater than K3, I can say X is much greater than Y, is much greater than Z. Clear? So, यहां पे क्या अप्रोक्सीमेशन हो सकते हैं हम? This X plus Y plus Z, I can approximate to X because Y and Z will be negligible in comparison to X. Clear? Yes. X minus Y can be approximated to X. And Y minus Z can be approximated to Y. ठीक है? So after these approximations, क्या equations मिल जाएंगी हम लोगों को? KA1 is equal to X square by C minus X. ठीक है? KA2 is equal to Y, KA3 is equal to XZ upon Y. तो पहली इक्वेशन से इजीली हम लोग X निकाल लेंगे, दूसरी से Y तो मिल ही गया, उस X और Y को सब्स्टिट्यूट करके हमें तीसरी इक्वेशन से Z मिल जाएगा, करेक्ट? एक बार x y z तीनों मिल गए तो हम इस इक्विलिब्रियम में किसी भी आयन की मोलैरिटी बता सकते हैं, करेक्ट? यस सर, क्लियर है इतना? यस सर, हो गया नोट? सर एक मिनट सर, वो सर x y और Z के बीच में रिलेशन कैसा है वो K1 के बाद सर? K1 पहले रिएक्शन का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है, हाँ, और X पहले रिएक्शन की एक्सटेंट है, हाँ, वही एक रिएक्शन का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट जितना ज्यादा होगा उतनी तो उस रिएक्शन की प्रोग्रेस ज्यादा होगी। हाँ यस सर, ओके, कर लिया नोट? चलो बुकलेट निकालो, बुकलेट में FBS 17 तक सब कंप्लीट है? तो बीच के कुछ कुछ बाकी थे, बीच के जो बाकी है वो अब होमवर्क में कंप्लीट कर लेना, ओके? ओके सर, FBS में 19 से 22 स्टार्ट करो और उसके बाद प्रॉब्लम 18, पहले 19 से 22 फिर 18। हाँ बोलो सर, ये के सारे एसिड्स और बेसिस का सेम रहता है क्या? मतलब नहीं, क्वेश्चन टू क्वेश्चन वेरी नहीं करता है? अरे नहीं, हर एसिड का अलग अलग होता है यार, यही तो है। मैं पूछ रहा था, अगर क्वेश्चन में अगर के दिया हुआ है और हाँ, तो तुम बुकलेट में अगर कहीं नहीं दिया तो वो पुरानी वैल्यू यूज कर सकते ना? ओके हाँ। सर प्रीवियस पेज बता सकते हो अपने अप्रोक्सीमेशन लिखे हो? स्टार्ट करो, कैलकुलेशंस जहां तक पॉसिबल हो खुद से करना, अगर लग रहा है अब ये नहीं हो पा रहा है खुद से, देन यू कैन यूज कैलकुलेटर।
बट मिनिमाइज द यूज ऑफ कैलकुलेटर. चलो स्टार्ट करो ये 5 प्रॉब्लम. ओके
हो गया कंप्लीट। आप 18th वाला कर सकते हैं। 18th के पहले सब हो गए हैं। सर 19 में भी डाउट है। 19 तो सीधे सीधे बस सब फॉर्मूला में रखने हैं। उसी का एग्जांपल लिया ना अभी। उसी का एग्जांपल लिया था। 19 में क्या डाउट है? 19 वाले में ट्राइप्रोटिक एसिड है, K1, K2, K3 दिया हुआ है। करना है 19 डिस्कस क्या? सर वो साइमल्टेनियस इक्विलिब्रियम अचीव करने में थोड़ा प्रॉब्लम आ रहा था सर। अगर साइमल्टेनियस इक्विलिब्रियम अचीव करने में प्रॉब्लम आ रहा है, सॉल्व करके तो दिया है साइमल्टेनियस इक्विलिब्रियम यहाँ। बट 19 कैलकुलेशन में थोड़ा गड़बड़ी हो रही है। हाँ सर, कैलकुलेशन में 19 प्रॉब्लम में KA1 K1 गिवन है हमें 7.225 इंटू 10^-3। दिस विल बी x² अपॉन c - x। c दिया है 0.01। ठीक है, तो यहां से एक क्वाड्रेटिक मिलेगी। उस क्वाड्रेटिक को सॉल्व करो एक्स के लिए। कितना आ रहा है? किसी ने किया है सॉल्व? और एक्स की वैल्यू में दिक्कत आ रही है सर। 5.62 × 10^-3। ये एक्स आ रहा है। यस सर। तो ये क्या हो गया? H+ की मोलैरिटी और H2PO4- की मोलैरिटी। ठीक है सर, वी कांट टेक द अप्रोक्सीमेशन दैट एक्स इज वेरी स्मॉल एज कंपेयर टू 0.01, सो वी कैन जस्ट राइट 0. नो, यू कांट टेक इन दिस प्रॉब्लम। यहाँ पे 10 की पावर कितनी है? -3। और इसमें -2। हाँ, तो अभी नहीं ले सकते, बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है ये। ओके ओके सर। अब अगला कर लो, वाई निकाल लो। वो तो सीधे K2 ही होता है। K2 की वैल्यू दी है 6.8 इंटू 10^-8। सही है, ये डायरेक्टली वाई हो जाएगा, विच इज नथिंग बट HPO42-। ठीक है, और फिर तीसरा K3 is equal to 4.5 into 10^-30 will be xz upon y. x और y की वैल्यू ऊपर से सब्स्टिट्यूट कर दो, उससे z की वैल्यू आ जाएगी, which is nothing but concentration of phosphate ion. सही है सर, आपको एक्स कैसे
क्लियर है ये सर? डाउट है पर आपको एक्स कैसे मिला? क्वाड्रेटिक सॉल्व करना नहीं आता है तुम्हें? नहीं नहीं ओके पूरा सॉल्व किया क्या होता है? सर बोलो सर, एग्जाम में पीएच कैलकुलेशन आएगा तो वो कितना एरर एक्सेप्ट करेगा? वो तो ऑप्शंस देखना होते हैं सफिशिएंट। नहीं नहीं भाई इंटीजर टाइप में आ गया, इंटीजर टाइप में आएगा तो सेकंड डेसिमल तक देना होता है। अच्छा ओके ओके न्यू रेंज अच्छा वो स्पेसिफाई करेंगे। हाँ ओके। सेकेंड प्रॉब्लम एक डाइप्रोटिक बेस पे है 20th वाला, तो इथिल डायमीन एक डाइप्रोटिक बेस है, तो उसको पानी में डालोगे क्या रिएक्शन होंगे? ENH प्लस प्लस OH माइनस, सही है। और दूसरा ENH प्लस प्लस वाटर goes to EnH2 plus plus OH minus, ठीक है। अब इसके KB1 KB2 दिए हैं, सेम इक्वेशन लिख लेते हैं। तो पहली इक्वेशन क्या होगी? KB1 कितना दिया है? KB1 8.5 इंटू 10^-5, सही है। दिस विल बी एक्स स्क्वेयर अपॉन 0.1 - x, सही है। अब यहाँ पे हम लोग अप्रोक्सीमेशन ले सकते हैं, क्योंकि देखो यहाँ 10 की पावर कितनी है? ये -5, यहाँ -1, तो इस इक्वेशन में हम लिख सकते हैं 8.5 × 10^-5 इज एक्स स्क्वेयर बाय 0.1। तो एक्स की वैल्यू आ गई √8.5 × 10^-3 which is concentration of OH minus and ENH plus। और दूसरी इक्वेशन से KB2 डायरेक्टली दिया है कितना? 7.1 × 10^-8 which will be Y। So, EnH2 plus की कंसंट्रेशन KB2Y, ठीक है। सर आप एक मिनट प्रीवियस स्लाइड बता सकते हो? एक मिनट के लिए यस सर डन, थैंक यू। सर वो 19th क्वेश्चन में वो क्वाड्रेटिक का कैलकुलेशन बहुत गंदा आ रहा है, मतलब तो सर अरे थोड़ा अप्रोक्सीमेशन कर लो। अब 7.225 को 7.2 ले लो। ओके सर। एक मिनट प्रीवियस स्लाइड दिखा दो ना। सर वो KB1 के क्वेश्चन में आपने क्या एप्रोक्सीमेशन दिया?
यार इसको ये इनिशियल सी है, इक्विलिब्रियम पे सी माइनस एक्स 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 माइनस वाई वाई एक्स प्लस वाई एक्स के बी वन इज मच ग्रेटर देन के बी टू, तो एक्स इज मच ग्रेटर देन वाई, तो दीज बोथ आर अप्रोक्सीमेटली एक्स. कोई नया अप्रोक्सीमेशन थोड़े लिया है इसमें. हो गया ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू आ गए. यस सर. नहीं सर. कौन क्या करना है सर? ट्वेंटी टू. डाई प्रोटिक एसिड दिया है 0.1 मोलर, तो डायरेक्टली अब इक्वेशन ही लिख देता हूं मैं. के वन दिया है 5.9 इंटू 10^-2, दिस विल बी इक्वल टू एक्स स्क्वेयर बाय 0.1 माइनस एक्स. इस क्वाड्रेटिक को सॉल्व करना पड़ेगा और एक्स आएगा, ऑन दैट एक्स विल बी इक्वल टू मोलैरिटी ऑफ एच प्लस एंड एच सी टू ओ फोर माइनस. करेक्ट सर? इसमें वो अप्रोक्सीमेशन नहीं लगा सकते ना? नहीं लगा सकते. हाँ, और के बी टू दिया है 6.4 इंटू 10^-5, वो वाई होगा. तो ऑक्सलेट आयन की मोलैरिटी वाई हो गई. ठीक है, क्लियर? यस सर. ट्वेंटी वन सल्फ्यूरिक एसिड. अब सल्फ्यूरिक एसिड ऐसा डाइप्रोटिक एसिड है जिसका पहला स्टेप स्ट्रॉन्ग है, मतलब पहले स्टेप की कंप्लीट डिसोसिएशन होती है, सेकेंड स्टेप वीक है. तो क्या हो गई, इनिशियली कितना दिया है? 0.2 मोलर दिया है ये. तो फाइनली ये 0.2 0.2 एंड लेट्स से सेकेंड रिएक्शन प्रोसीड्स टू एक्सटेंट ऑफ एक्स 0.2 माइनस एक्स, ये हो जाएगा 0.2 प्लस एक्स और ये हो जाएगा एक्स. तो सेकेंड रिएक्शन का अगर इक्विलिब्रियम लिखे तो के टू दिया हुआ है हमें सेकेंड रिएक्शन का. के टू कितना गिवेन है? 1.3 × 10^-2 इज एक्स इंटू 0.2 प्लस एक्स अपॉन 0.2 माइनस एक्स. ठीक है, इसको सॉल्व करके एक्स आ जाएगा. क्लियर? रफली एक्स कितना आ जाएगा?
0.11 ठीक है, 1211115 तो H प्लस की मोलैरिटी तो जल्दी कैसे आ गया हो गई, अरे इससे आया ना ऊपर वाली इक्वेशन से। अच्छा सॉल्व किया क्वाड्रेटिक, नहीं क्वाड्रेटिक थोड़ा अप्रोक्सीमेटली यही होगा ना, और किसकी चाहिए, सल्फेट, सल्फेट 0.115 ठीक है, समझ में आई सॉल्विंग, थोड़ा करनी जल्दी जल्दी, पिछले प्रॉब्लम में भी इस तरह थोड़ा अप्रोक्सीमेट कर दो। सर मैं अभी तक नहीं समझा था कौन सा अप्रोक्सीमेशन यूज किया यार, ये क्वेश्चन थी हमारे पास तो K2 वाला है 0.013 is equal to x into 0.2 minus plus x upon 0.2 minus x ठीक है। Yes, अब अगर मैं कह दूं if x is much less than 0.2 तो 0.2 माइनस प्लस एक्स को मैं क्या लिख लूंगा 0.2 और 0.2 माइनस एक्स को 0.2 तो वो दोनों कैंसिल हो जाएंगे तो x कितना आ गया 0.013। आप yes, हम वी हैव टेकन अ पॉजिटिव अप्रोक्सीमेशन हियर, भाई हमने न्यूमरेटर से x हटा दिया है ये प्लस x yes, और मतलब हमने न्यूमरेटर को एक्चुअली से कम कर दिया है करेक्ट yes, और डिनोमिनेटर से ये माइनस एक्स हटा दिया है मतलब डिनोमिनेटर को बड़ा कर दिया है करेक्ट मतलब हमने न्यूमरेटर को कम किया डिनोमिनेटर को बढ़ा दिया तो मतलब हमने इफेक्टिवली दोनों ओर से एक उस नंबर को बढ़ा दिया है। अच्छा एक्स की वैल्यू थोड़ी ज्यादा लिखनी पड़ेगी नहीं इसलिए थोड़ा कम कर लो एक्स को तो 0.013 आ रहा है इससे तो 0.012 और 0.11 के बीच मैंने वैल्यू लिख ली 0.0115 ओके ओके अगर अगर सुनो अगर उल्टा काम करते ना अगर मान लो न्यूमरेटर कम करते और डिनोमिनेटर भी कम करते तो हम जो आया होता आंसर वही ले लेते। अच्छा ओके क्योंकि फिर वो कहते हैं कि दोनों अप्रोक्सीमेशंस ने एक दूसरे को कैंसिल कर लिया करेक्ट हाँ हाँ वही तो फिर हम x इक्वल टू 0.013 रिपोर्ट करते हैं। हाँ सर ये डिनोमिनेटर में तो 2 की पावर 10^-1 है और वो 0.013 में 10^-3 है तो वही मैं कह रहा हूँ ना अप्रोक्सीमेशन वैलिड नहीं होती है अगर वैलिड हाँ। होती तो मैं सीधे यही आंसर लिखता ना ये ना लिखता। अच्छा अच्छा तो फिर आपने मतलब अप्रोक्सीमेशन लेके अपना वो गलती हाँ, हुआ क्यों क्वाड्रेटिक सॉल्व करने में टाइम वेस्ट करूंगा मैं। अच्छा राइट सर ये सब इनमें भी कर सकते हो मान लो एक ओके, सर। हटा दो सॉल्व कर लो फिर थोड़ा सा बढ़ा लेना ऑप्शन से कि किस ऑप्शन से क्लोजली मैच हो रहा है सर। हाँ सर अभी 21st प्रॉब्लम में आपने x को हटा के न्यूमरेटर को तो कम किया और डिनोमिनेटर को बढ़ा दिया तो ओवरऑल इफेक्टिव कम किया ना वो वैल्यू को बढ़ाया ना यार वैल्यू को तुम न्यूमरेटर छोटा कर रहे हो RHS का और डिनोमिनेटर बढ़ा रहे हो छोटा ओवरऑल बढ़ना चाहिए ना यार दो तुमने अरे कैसी बातें कर रहे हो यार अब इतनी ये x is equal to sum k into a by b ये सही नंबर है तो यहाँ से x की वैल्यू क्या है b k by a k into b by a अब तुम इस b को जबरदस्ती क्या कर रहे हो बढ़ा रहे हो और ए को कम कर रहे हो तो तुम्हें एक्स की वैल्यू क्या मिलेगी अच्छा okay, ज्यादा मिलेगी ना एक्चुअल वैल्यू से आ, जाना, हाँ।
सर इधर तो हम उल्टा कर रहे हैं ना. नहीं 0.013 आई थी एक्स की वैल्यू. क्या उल्टा कर रहे हो यार. सर वो बोल रहा है कि न्यूमरेटर को इधर घटा दे और नीचे वाले को प्लस x 0.2 से बड़ा है ना. अगर तुमने 0.2 प्लस x को 0.2 लिख दिया तो तुमने न्यूमरेटर छोटा कर दिया ना. हाँ तो सर वही जो आप एक्सप्लेन कर रहे हो उससे उल्टा हुआ ना. न्यूमरेटर कम होता है. कैसे हुआ यार. ये इधर जाएगा ना LHS में. अभी ये RHS में है. हाँ. तुम ए को क्या कर रहे हो छोटा कर रहे हो ना. ए RHS हाँ, के न्यूमरेटर हाँ, में हाँ, है. हाँ, रेटिंग वाला कर सकते हैं. Eighteenth problem is on pH calculation of H2S along with HCl. Okay, एक diprotic acid पड़ा है और एक strong acid monoprotic पड़ा है एक साथ. Now कैसे proceed करेंगे ऐसी problem में. Before I start 18th problem, let's discuss another problem. Suppose एक हमें problem ऐसा दिया होता. Find H2 minus concentration in 0.1 molar H2S. ठीक है. ये प्रॉब्लम दिया होता है. कैसे करेंगे इस प्रॉब्लम को. हम इक्विलिब्रियम लिख लेते. H2S goes to H plus and HS minus. HS minus goes to H plus and H2 minus. इक्विलिब्रियम पे हो जाते 0.1 माइनस एक्स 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 वाई. ठीक है. तो दूसरी इक्वेशन से K2 इज वाई इज 10^-14 करेक्ट. तो सीधे हमें H2 माइनस की कंसंट्रेशन मिल जाती 10^-14. सही है. Yes, sir. इसमें किसी को कोई डाउट नहीं. अच्छा इसी को अगर हम ऐसे करते इसी प्रॉब्लम को अगर ऐसे करते ऐसे इसमें ये भी कर सकते थे ना कि भाई H2S का डिसोसिएशन लिख लेते 2H++H2-. ठीक है. दोनों रिएक्शंस को ऐड कर लेते तो इस रिएक्शन का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या होता बताओ. व्हाट विल बी इक्विलिब्रियम कांस्टेंट ऑफ द रिएक्शन. K1 K2 10^-20. तो अब अगर इसका मैं इक्विलिब्रियम सॉल्व करता मान लो ए की एक्सटेंट तक प्रोसेस हुआ 0.1 - 2a. सही है. हाँ सर. तो ये आ जाता 2a का स्क्वायर इनटू a बाय 0.1 - a. Yes,
तो डिनोमिनेटर के पॉइंट वन माइनस ए को मैं पॉइंट वन लिख सकते हैं, तो ये इक्वेशन हो जाती फोर ए क्यूब, फोर ए क्यूब इज इक्वल टू 10^-22, सही है? यस सर। कोई दिक्कत तो नहीं ना? नहीं सर। तो इससे ए की वैल्यू रफली आ जाती 2.9×10^-8, सही है? तो सल्फाइड आयन की मोलारिटी इस तरह करते तो कितनी आ गई 2.9×10^-8, करेक्ट। अब इन दोनों मेथड्स में कौन सा सही है कौन सा गलत? I hope now you are understanding why this chapter is so important. Yes, sir. देख लो ना इस तरह के काम होंगे इस चैप्टर में, लगेगा दोनों चीजें सही है, अभी तो आगे जैसे ऐसे और चीजें बढ़ती जाएंगी इसमें एक ही प्रॉब्लम के चार चार पांच पांच अप्रोच समझ में आएंगे और हर अप्रोच सही लगेगा, लेकिन सही होगा केवल एक ही अप्रोच। तो हियर इफ वी सी, अच्छा वन मोर थिंग व्हेन आई एम डिस्कसिंग, सी एज आई हैव सेड दिस चैप्टर इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट, सो देयरफॉर इस चैप्टर में डीपीपी और जो भी एक्स्ट्रा चीजें हैं वो हम लोग साथ में ही करते चलेंगे। तो एज आई हैव टोल्ड ऑन द ग्रुप कि डीपीपी 14, 15, 16 करनी है, करेक्ट? यस सर। यस सर। वो एसिड्स और बेसिस के पीएच कैलकुलेशन के हैं, और एफबीओ में भी ऑब्जेक्टिव में भी 1-60 अब कंप्लीट कर लेना, ठीक है? ओके सर। इनका डिस्कशन मैं नेक्स्ट वीक इवनिंग में किसी दिन एक्स्ट्रा क्लास रख के करूंगा, ठीक है? सर एफबी और डीपीपी दोनों ना? आई विल टेल, होमवर्क अभी लिखूंगा, अभी सुनो ध्यान से, ओके? तो उसका डिस्कशन मैं नेक्स्ट वीक इवनिंग में करूंगा, किसी दिन इन्फॉर्म कर दूंगा टेलीग्राम पे और क्लासरूम पे। बट द इम्पोर्टेंट पॉइंट इज कि भाई इस चैप्टर में अगर तुम क्लास के साथ नहीं चले देन मतलब नोबडी विल बी एबल टू हेल्प यू। तो नेक्स्ट वीक जिस भी दिन वी विल बी हैविंग द डिस्कशन ऑफ दैट होमवर्क, तब तक अगर तुमने वो होमवर्क कंप्लीट नहीं किया है, तुमने खुद से अटेम्प्ट नहीं किया है, तो यू विल बी इन प्रॉब्लम, बिकॉज तुम्हारे एसिड्स का पीएच कैलकुलेशन में तुम्हें डाउट्स हैं, पूरी ग्रास्प नहीं है, तुमने सोचा आई विल डू इट लेटर, और तब तक लेटर क्लास में बफर्स पे आ गए हम लोग, उसमें ये सब अप्लाई होगा, फिर बफर समझ में नहीं आएगा, करेक्ट? तो वो फिर क्यूमुलेटिव चेन बनती जाएगी एंड दिस चैप्टर विल बी आउट ऑफ कंट्रोल, क्योंकि बहुत बल्की चैप्टर है और बहुत कंसेप्चुअल मैथमेटिकल सब कुछ इसमें लगना है, सारी ट्रिक्स, ओके? तो क्लास के साथ चलना ही पड़ेगा इस चैप्टर को अगर कंट्रोल में रखना है। आई हैव टोल्ड फ्रॉम स्टार्टिंग, तो प्लीज एवरीबॉडी बी अवेयर, और इसलिए छोटे छोटे सेक्शंस पे जैसे एसिड का पीएच कैलकुलेशन, सॉल्ट का पीएच कैलकुलेशन, बफर्स, टाइट्रेशन, छोटे छोटे सेक्शंस पे आई विल बी ऑल्सो कीपिंग स्मॉल टेस्ट, ओके? ऑन गूगल क्लासरूम आई विल अनाउंस।
Sir, there are some problems that we have not done, like in DPPs. अभी attempt करो वो जब doubt discussion करेंगे then we will do. Okay sir. Normality जैसे. नहीं buffer का एक शायद sir ने बनाया. DPP का भी का. Normality का भी था. जो parts नहीं किए वो problems मत करो. Yes. So what I was saying in this. ये अप्रोच गलत है और ये सही है. क्या गलती है सेकंड अप्रोच में? A equal to y. सर रिएक्शन बैकवर्ड एंड फॉरवर्ड दोनों तरफ जाएगा ना तो सेकंड में बैकवर्ड फॉरवर्ड दोनों जाएगा वो तो माना ही है यार. इक्विलिब्रियम ही तो लिखता है. अरे हाँ वो भी है सर. सेकेंड अप्रोच में गलती ये है कि हमने H प्लस की मोलारिटी 2A लिख रखी है. मतलब इफेक्टिवली हमने मान रखा है. इधर देखो क्या H प्लस की मोलारिटी डबल होती है H2 माइनस से? नहीं नहीं होती है. वो गलती है हमारी. ओके तो इससे जो हमें चीज समझनी है वो ये है कि पॉलीप्रोटिक एसिड को स्टेप वाइज ही लिखेंगे. एक साथ एक रिएक्शन में कभी नहीं लिखेंगे पॉलीप्रोटिक एसिड को. गलती करा देगा वो हमसे. सो कैन यू एक्सप्लेन दिस मिस्टेक अगेन? भाई यहाँ पे एच प्लस को मैंने 2A लिख रखा है स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट्स की वजह से. हाँ सर. लेकिन एच प्लस एच टू माइनस का डबल थोड़े ना होगा. एच प्लस तो केवल फर्स्ट स्टेप से आता है. सेकेंड स्टेप में ये एच एस माइनस ही डिसोसिएट होता है. तो जो एच टू माइनस बनेगा वो एच प्लस का हाफ थोड़े ना बनता है. हाँ नहीं बनता है तो ओके हमें स्टेप वाइज लिखना चाहिए. हाँ अब आते हैं. सर मतलब वो हाँ बोलो सर. सर जो मतलब आपने वो सेकंड अप्रोच किया था उसमें वो ऊपर वाला H प्लस भी हमने ले लिया था और जो फर्स्ट रिएक्शन वाला है हमने दोनों स्टेप के H प्लस को बराबर मान लिया. अच्छा हाँ इसलिए आधा लिखा था वो गलत है. अब आते हैं टीम प्रॉब्लम. सर एक बार प्रीवियस टाइप सर ये मिस्टेक इसलिए हुआ ना क्योंकि वो अच्छा तो नहीं सर स्टेप वाइज डिसोसिएट होता है. इन दोनों रिएक्शंस का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट अलग अलग है. अब 18th प्रॉब्लम में H2S पड़ा है और HCl पड़ा है. मैं पहले ऐसे करता हूं ठीक है. अग्रीड? Yes, sir. ये होंगे सॉल्यूशन के रिएक्शन. तो अब जरा इक्विलिब्रियम की मोलारिटीज लिखता हूं. 0.1 माइनस एक्स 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 फिर ये एक्स माइनस वाई एक्स प्लस वाई वाई ठीक है. और HCl मान लो इनिशियली C था तो फाइनली जीरो CC तो टोटल H प्लस कितना हो गया? सही है. हाँ अब अप्रोक्सीमेशन क्या ले सकते हैं इसमें? K1 इज मच ग्रेटर देन K2 करेक्ट वो तो दिया ही है. तो X विल बी मच ग्रेटर देन Y तो इस X माइनस Y को हम क्या लिख सकते हैं? एक्स या रुको एक्स लिख सकते हैं ठीक है. एक मिनट और क्या कर सकते हैं?
Listen, this is the next thing I want to explain. By approximation, वहां लो जहां जरूरत है, जहां जरूरत ही नहीं है वहां अननेसेसरी अप्रोक्सीमेशन मत लो। अब इस प्रॉब्लम में तुम्हें H प्लस की मोलैरिटी दी है ना? क्या दी है? 2 × 10⁻⁴। मतलब तुम्हें ये X प्लस Y प्लस C की पूरी वैल्यू बताई दी गई है, तो why you are unnecessary trying to take approximation? जहां जरूरत नहीं है वहां अप्रोक्सीमेशन मत लो, टाइम मत वेस्ट करो। हमें वो x प्लस y प्लस c के बारे में सोचना ही नहीं है, उसकी तो सीधे सीधे हमें वैल्यू ही दे दी गई, समझ रहे हो? हाँ सर। अप्रोक्सीमेशन तब लेने हैं जब मेरे पास ऐसी इक्वेशन बची है जो सॉल्व नहीं हो पा रही है। तो क्या होगा, यहां से पहली इक्वेशन के वन की एच प्लस की मोलैरिटी सही है मल्टीप्लाइड बाय एच एस माइनस की मोलैरिटी एक्स अपॉन एच टू एस। कोई दिक्कत इस इक्वेशन में? नहीं सर। सो हमने वो x माइनस वाई को x लिया था ना? व्हाट आई टोल्ड यू राइट नाउ? इससे पहले क्या समझाया था वो बताओ मुझे, कि जहाँ पे जरूरत नहीं है वहाँ पे अप्रोक्सीमेशन। अगर अगर ये x माइनस वाई मुझे दिक्कत करेगा सॉल्व करने में तब मैं उसको x लिख लूंगा। ओके ओके सर। स्टार्ट वैसे नहीं करते हैं, लिखो पहले इक्वेशन, देखो तो क्या दिक्कत आ रही है, फिर डिसाइड करो अप्रोक्सीमेशन लेना है नहीं लेना है क्या लेना है। सेकेंड इक्वेशन क्या हो गई ये, ठीक है करेक्ट? हमें निकालना क्या है? वाई निकालना, इन दोनों इक्वेशन को मल्टीप्लाई करें हो जाएगा काम? यस सर। मल्टीप्लाई करेंगे एक्स माइनस वाई कैंसिल हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो क्यों अननेसेसरी उसमें भी दिमाग लगाना था कि यार क्या करना है? आर यू गेटिंग माई पॉइंट? यस सर। यस सर। तो मल्टीप्लाई कर लो, सही है? तो y कितना आ गया? ओके समझ गए? यस सर। यस यस सर। अब अगर 0.1 माइनस x को 0.1 ले लिया है क्या? हाँ ये देखो। हाँ ओके सर। अब अगर इसी प्रॉब्लम को मैं ऐसे करता, ये सही है गलत है? गलत है। कैसे लिखते हैं इक्विलिब्रियम पे? मैं कहता 0.1 माइनस बी 2b बी सही है? हाँ सही है, ठीक है। लेकिन यार एच प्लस को मैं 2b प्लस c लिखने के भी टाइम क्यों वेस्ट करूं? एच प्लस तो सीधे सीधे मुझे दिया ही है इस सॉल्यूशन का, करेक्ट? सही है, ऐसे लिखना चाहिए मुझे।
अब इस रिएक्शन का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या होता था, के वन के टू, सही है? तो पॉइंट वन माइनस बी को बी लिख सकते, पॉइंट वन लिख सकते हैं क्योंकि हाँ. इधर नंबर 10^-21 है. हाँ, करेक्ट. कितना आ गया अभी? वही आ गया. तो यहाँ ये सही है. दिस इज व्हाट आई वांट टू एक्सप्लेन. उसी में इनकॉर्पोरेट. अब ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो. अगर पॉलीप्रोटिक एसिड के साथ कोई और स्ट्रॉन्ग एसिड पड़ा है या कोई और चीज पड़ी है जिसकी वजह से H+ की तुम्हें मोलैरिटी दे दी गई है, H+ की मोलैरिटी फिक्स हो गई है, तब तुम पॉलीप्रोटिक एसिड को एक स्टेप में लिख सकते हो. लेकिन अगर पॉलीप्रोटिक एसिड अकेले पड़ा है तब उसको एक स्टेप में नहीं लिख सकते. यहाँ पे केवल H2S था, I can't write it in one step. यहाँ पे H2S, HCl दोनों थे और H+ की मोलारिटी मुझे दे दी गई है, तब मैं एक स्टेप में लिख के अपना काम इजी कर सकता हूँ. क्लियर है ये? यस सर. सर वो जो दूसरा स्ट्रॉन्ग एसिड है वो मोनोप्रोटिक होना चाहिए. कुछ भी हो, डाइप्रोटिक एसिड कभी स्ट्रॉन्ग होता ही नहीं है. अच्छा, ओके. बताया ना, सल्फ्यूरिक एसिड ही एक ऐसा एसिड है जिसका बस पहला स्टेप स्ट्रॉन्ग होता है. तुम्हें कोई भी ऐसा डाइप्रोटिक एसिड नहीं मिलेगा जिसके दोनों स्टेप स्ट्रॉन्ग हो. ओके सर, H2S के साथ कोई भी और एसिड रहेगा तो हम एक स्टेप में लिख सकते हैं H2S को. स्ट्रॉन्ग एसिड रहे और H+ की टोटल मोलारिटी दे दी जाए तुम्हें. ओके, अच्छा. तब एक स्टेप में ले लो, क्योंकि इसमें गलती क्यों नहीं हो रही है मालूम है? क्योंकि इसमें तुम इस चीज के लिए वरी नहीं कर रहे हो, लिख ही नहीं रहे हो कि ये H+ आ कहां से रहा है. तुमने यहाँ सीधे H+ की मोलारिटी लिख दी ना, तुमने ये नहीं लिखा इससे डबल आ रहा है, ये वो सब गलती नहीं हुई. यहाँ गलती क्यों हो रही थी? हमने H+ को डबल लिख दिया था इसका. ओके, यस सर. इस अप्रोच में यहाँ पे वी डिडंट वरीड कि H+ कहाँ से आ रहा है, हमने तो सीधे उसकी टोटल मोलारिटी जो थी वो लिख दी, इसलिए गलती नहीं हो रही है. ओके सर. सर वो सर अगर नहीं दिया सर हमको तो सर अगर क्वेश्चन में अगर H+ की टोटल नहीं दिया तो हम अज्यूम करके वैसा करेंगे हम. तब ऐसा ही करते हैं, ऐसे करना. ओके, तब ऐसा ही करते हैं. ओके सर, एक पूछना था कि वो हमको 2×10^-4 आ गया, फिर हम लोग बी का वैल्यू उसका आधा करके ऐसे, वो गलत हो जाएगा ना फिर? तो गलत ही हो जाएगा ऑब्वियसली. H+ केवल H2S से थोड़े ना आ रहा है कि तुम उसका आधा कर दोगे. हाँ, ओके, दो रिएक्शन से हो रहा है. थैंक यू सर. चलो बाय एवरीबॉडी, वी विल स्टॉप हियर. ओके, स्लाइड सेंड कर दो यार. होमवर्क FBO 1 to 60, DPP 14, 15, 16. ओके सर, वो स्लाइड सेंड कर दोगे? के नहीं दिया तो क्या करने का? ले लेना आप बुकलेट से, किसी और प्रॉब्लम से. ठीक है, अच्छा. ओके सर, दूसरा FBO में कुछ प्रॉब्लम्स ऐसी होंगी जिसमें चार ऑप्शंस, चार एसिड्स देके पूछेंगे विच इज द स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड या विच इज द वीकेस्ट एसिड, करेक्ट? हाँ. वो वाली प्रॉब्लम सभी छोड़ देनी है, वो हम लोग एंड में करेंगे चैप्टर. क्वालिटेटिव कंपैरिजन ऑफ एसिड्स वी विल डू एट एंड ऑफ चैप्टर. ओके सर, क्या पैटर्न आप रिपीट कर सकते हो, क्या क्वेश्चन? अरे यार, चार एसिड्स के नाम देके पूछ लिए विच इज स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड. ओके सर. ओके, तो वो वाले उस टाइप के प्रॉब्लम कभी
छोड़ देने सर. हाँ लेक्चर होगा. हाँ यस सर. मुझे एक डाउट है, मैं पूछूं क्या? पूछो सर. हम ये अप्रोक्सीमेशन करते हुए ऐसे कैसे ले लेते हैं कि अभी ये सेकंड स्टेप आपने लिखा है ना, K1 K2 वाले में, उसमें वहां पे 10^-21 था, इसलिए आपने 0.1 माइनस बी को 0.1 ले लिया. मतलब ऐसा क्यों? ऐसा छोटा नंबर, बी की जो वैल्यू आई वो कितनी आई? हाँ छोटी आई. तो आप 0.1 से ये सब्ट्रैक्ट करो या ना करो, कुछ फर्क पड़ेगा क्या? नहीं, पर सर कैलकुलेशन करने से पहले हमें कैसे पता चलेगा? वही तो बता रहा हूँ. LHS का 10 का पावर देखो, RHS के डिनोमिनेटर का देखो. हाँ. ये नंबर अगर इससे बहुत ज्यादा है तो इसके आगे वाली टर्म निग्लेक्ट कर दो. ओके सर. Sir, sir, can you please DPP on classroom, DPP if possible? Telegram group पे पढ़ी तो है वेदांत, क्या प्रॉब्लम उसमें? मैंने नहीं पूछा. मैंने जो दादर का वेदांत है. ओके सर. वहाँ से नहीं तुम डाउनलोड कर पा रहे हो क्या? So actually I'm not on Telegram, that's why. क्लासरूम पे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक पड़ा है. ओके सर. ज्वाइन कर लो टेलीग्राम. उस पे ही तो सब डाउट्स और आगे एक्स्ट्रा क्लास का अनाउंसमेंट, टेस्ट सब उसी पे करूंगा. तो हाँ तो एक बार दो स्लाइड पीछे आना, एक छोटा सा डाउट है. डाइप्रोटिक एसिड कभी ज्यादा एसिडिक नहीं रहती? बोलो जिष्णु. तो और एक स्लाइड पीछे. नहीं नहीं सॉरी सॉरी सर, वही वही सर, वही सर. हाँ सर, इधर आपने H2S का 0 माइनस 0.1 माइनस X, और इधर X कैसे लिया? मतलब H प्लस तो दोनों रिएक्शन से आ रहे ना, तो आपने एक्शन लगेगा ना. पूरी क्लास आज यही करते रहे फिर भी ये पूछ रहे हो. ये बार बार लिखना है क्या? अच्छा अप्रोक्सीमेशन के बाद डायरेक्टली क्या आपने? ओके ओके सर. सर हम लोग एसिड्स के स्ट्रेंथ को हम लोग उनके कॉन्जुगेट एसिड से नहीं कंपेयर कर सकते? वो कॉन्जुगेट एसिड बेस की स्ट्रेंथ कैसे कंपेयर करोगे सर? वो हम लोग को कुछ पता होगा, जैसे पीरियोडिक टेबल में हमने कुछ पढ़ा था. पता है तो वेल एंड गुड. अगर पढ़ना है तो मैं इस चैप्टर के एंड में पढ़ाऊंगा. If you already know, then it is well and good. Okay, sir. Do those problems. Okay, okay, sir. Sorry. Diprotic acid कभी ज़्यादा acidic. क्या? Diprotic acid कभी ज़्यादा acidic नहीं रहता है ना? ज़्यादा acidic का मतलब क्या है यार? This is a extremely. मतलब H2S के साथ. मतलब H2S में H2S को directly लिखने के लिए diprotic acid रहेगा तो वैसा नहीं कर पाएंगे ना. H2S को directly नहीं लिख पाएगा ना, अगर वो डाइप्रोटिक एसिड के साथ इक्विलिब्रियम में है तो. वो तो दो वीक एसिड का प्रॉब्लम होगा. अच्छा दो वीक एसिड का प्रॉब्लम होगा. ओके सर, समझ गया. सर आप चैप्टर के एंड में बता सकते हो क्या? अरे कराऊंगा यार. तरीका पहले क्वांटिटेटिव डिस्कशन करेंगे, फिर क्वालिटेटिव डिस्कशन करेंगे. पहले नंबर से स्ट्रॉन्ग वीक देख रहे हैं, फिर थ्योरेटिकली देखेंगे. Okay.